નવા હોય તો ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક નિમ્મલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ પેલો स्कूली पढ़ाई पर के जोर देने से लेखक की पढ़ाई पर क्या असर हुआ जवाब बालक भारती बाहर की पुस्तकें और पत्र पत्रिका ही ज्यादा पढ़ते थे माँ को चिंता रहती थी कि बिना कक्षा के किताबें पढ़े लड़का पास कैसे होगा एक दिन पिता ने पुत्र के वादा किया कि वह पाठ्यक्रम की किताबें भी ध्यान से पढ़ेगा और माँ की चिंता दूर करेगा बालक भारती पर इसका असर हुआ उन्होंने जीत और परिश्रम किया जिससे तीसरी और चौथी कक्षा में उनके अच्छे अंक आए पांचवी कक्षा में वे फर्स्ट आए तो माँ की आंखों में आंसू आ गए उसने बेटे को गले से लगा दिया इस प्रकार स्कूली पढ़ाई पर माँ के जोर देने से बालक भारती पाठ्यक्रमों की पुस्तकें भी ध्यान से पढ़ने लगे और उन्होंने माँ की चिंता दूर की

અને પાઠ પર ક્લિક કરવાથી પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને સ્વધ્યાન પોથી સોલ્યુશન જોવા મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા બીજું લેખક કે પ્રિય પુસ્તક કોણ થી વા કિન બાતો સે સંબંધિત થી વિડીયોને પોઝ કરીને તમે વાંચી શકો છો ત્રીજું मां के दिए हुए रुपयों का लेखक ने क्या किया क्यों प्रश्न बे प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्यों में लिखे पहले बचपन में लेखक के घर में कौन कौन सी पत्रिकाएं आती थी जवाब लेखक के घर में आर्य मित्र साप्ताहिक वधोदय सरस्वती और ग्रोहिणी के पत्र का आती थी इनके अलावा बाल सखा और चमचम ये दो बाल पत्रिकाएं खास लेखक के लिए आती थी बीजू बचपन में लेखक को स्वामी दयानंद जी की जीवन क्यों अधिक पसंद थी तो जवाब आज स्वामी दयानंद जी की जीवन रोचक शैली में लिखी हुई थी और अनेक चित्रों से सुसज्जित थी उसमें स्वामी जी के जीवन की अनेक रोमांचक घटनाएं थी जो लेखक को प्रभावित करती थी इसलिए बचपन में लेखक को स्वामी दयानंद जी की जीवन की अधिक पसंद थी जो लेखक को अंग्रेजी में सबसे अधिक अंक पाने के बाद उपहार में कौन सी दो पुस्तकें मिली और उनसे लेखक को क्या जानकारी प्राप्त हुई तो जवाब आवश्यक अंग्रेजी में सबसे अधिक अंक पाने पर लेखक को उपहार में दो अंग्रेजी पुस्तकें मिली पहली पुस्तक से लेखक को परीक्षा की जातिया उनकी बोलियां और आदतों के बारे में जानकारी मिली दूसरी पुस्तक ट्रस्टी दरग थी जिससे लेखक को पानी के प्रकारों तथा नाविकों और मछलियों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई चौथु लेखक की माँ ने लेखक को कितने रुपए दिए थे क्यों लेखक की माँ ने लेखक को पिक्चर देखने के लिए दो रुपए दिए थे ले किन लेखक को पुस्तक की दुकान से दस आने की देवदास नाम की पुस्तक खरीदते हैं प्रश्न तरह निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए लेखक को बचपन में क्या शौक था लेखक को बचपन में पाठ्यक्रम से बाहर की पत्रिकाएं पुस्तकें आदि पढ़ने का शौक था बीजू लेखक के पिता कहाँ के प्रधान थे लेखक के पिता रानी मंडी स्थित आर्य समाज संस्था के प्रधान थे त्रीज लेखक की प्रिय पुस्तक कौन सी थी लेखक की प्रिय पुस्तक स्वामी दयानंद सरस्वती के जीवन की सत्या प्रकाश थी चौथे लेखक कौन सी फिल्म देखने गए मां ने फिल्म देखने के लिए दो रुपये दिए थे लेकिन लेखक ने देवदास नाम की पुस्तक खरीद ली फिल्म नहीं देखी पांच लेखक की मां आंखों से आंसू क्यों आ गए जब आ कल्पना न होने पर भारतीय भारतीयों की आंखों में थे। मा, मारे खुशी के मा है, मा की से आंसू आ गए थे प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के हिंदी शब्द लिखिए पहलू लाइब्रेरी तो जवाब आवश्यक बी ग्रंथालय बीजू थिएटर तो जवाब आवशे ए चलचित्र घर तीज पिक्चर तो जवाब आवशे सी चित्र चौथो इंडिया तो जवाब आवशे डी भारत पांचमो लाइब्रेरियन तो जवाब आवशे ए ग्रंथपाल प्रश्न पांच निम्नलिखित प्रश्नों के विरुद्धार्थी शब्द लिखिए पहलो आरंभ तो बी અનંત બીજું આનંદ તો ડી શોક ત્રીજું જીવન તો બી મૃત્યુ ચોથું છોટા તો સી બડા પાંચમું દુઃખ તો બી સુખ પ્રશ્ન છ નિમ્નલિખિત વાક્યો મેં સાધારણ સંયુક્ત मिश्रित वाक्य को पहचान कर नाम लिखिए मेरे पिता आर्य समाज रानी मंडी के प्रधान थे और माँ ने स्त्री शिक्षा के लिए आदर्श कन्या पाठशाला की स्थापना की थी तो जवाब आवश्यक बी संयुक्त वाक्य माँ स्कूली पढ़ाई पर जोर देती थी तो जवाब आवश्यक ए साधारण वाक्य त्रीज जल्दी जल्दी घर लौट आया और दो रूपये में से एक रुपये छ आना माँ के साथ रख दिया बी संयुक्त तो वाक्य चौथो उनका आशीर्वाद था या मेरा जीतोड़ परिश्रम की तीसरे चौथे में मेरे अच्छे नंबर आए और पांचवे दर्जे में तो फर्स्ट आया सी मिश्रित वाक्य पांचवा उस साल इंटरमीडियम पास किया था

Surplus plus ish. Thank you.